मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग भाई। गुड मॉर्निंग। और भाई नमस्ते भाई। क्या सर? ये हाय हाय सर। हेलो कैसे हैं? और भाई आपको मालूम है कल मेरे साथ क्या हुआ? अरे बहुत हादसा हो गया साला कल। क्या हो गया? अरे आप इधर आओ। अरे मुझको भी बुला। आप अगर शेयरिंग रिक्शा में जाओगे हाँ। अकेले तो कितने आदमी का पैसा दोगे? अकेले जाओगे एक ही का दोगे ना। अरे रिक्शा वाला कल तो ऐसा झगड़ा किया मेरे से मैं बता नहीं सकता। बोल रहा है कि आप 2 लोग चढ़े थे रिक्शा पे और एक आदमी का भाड़ा दे रहे हो। क्या बात कर बोला यार मैं अकेले आया हूँ अकेले। अब सोचो ऐसा कैसे होगा? कोई भूत भूत का चक्कर तो नहीं है ना आपके साथ में? अरे अपना बॉस का भूत से कम है क्या? ये सही। अमन भाई छोड़ो, ये देखो वीडियो, नया वीडियो डाला है इसमें। ये देखो एक वीडियो कैसा? अरे ये वीडियो से देखा? हाँ। अरे ये फोटो से याद आया राहुल भाई फोटो खींचो ना। चलो चलो एक कॉफी ले जाना और सबको जरा भेजो। ओके सर। कैसे? हाँ बैठो उधर ही आओ। और ऑफिस में मस्ती चल रहा है? फोटो वोटो खींचा जा रहा है ऑफिस में? सॉरी सर। लगता नहीं काम वाम हो रहा है। नहीं सर, काम तो चल ही रहा है। ठीक है, मैंने आप लोग को इसके लिए ऑफिस में बुलाया बिकॉज वी हैव गॉट अ वेरी बिग प्रोजेक्ट फ्रॉम यूएस। ठीक है, एंड दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट फॉर ऑल ऑफ अस। मैंने आप सभी को ईमेल किया हुआ है, ठीक है, और मेरे को ये कैसे भी कल शाम तक चाहिए। और कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप ही मुझे बता दो। सर एक प्रॉब्लम है सर, मशीन में कुछ प्रॉब्लम है। साजिद क्या बोल रहे हैं? क्या हुआ है साजिद, मशीन में क्यों नहीं आ रहा है वो? क्या प्रॉब्लम है? लास्ट टाइम सर मैंने सॉल्व किया था उसको, अपडेट दिया नहीं आपने। आई डोंट नो, आई डोंट केयर। ठीक है, मेरे को कैसे भी ये काम चाहिए कल शाम तक। क्लियर? प्लीज गो गेट बैक टू वर्क। सर ने जो मेल भेजा वो मेल तो चेक कर लो। हाँ भाई चेक कर लो। 2 दिन में इतना काम कैसे होगा? ग्राफिक्स का कितना काम है राहुल भाई? बहुत काम है आपके पास। हाँ यार, काम तो बहुत है। चलो राहुल भाई, मेरा काम हो गया, मैं निकल रहा हूँ। ठीक है। अमन भाई, इस पे डाउनलोडिंग चल रहा है, चलना है मेरा रात में। ठीक है। ठीक है। चलो मैं भी आता हूँ, मेरा भी हो गया है। जी सर। अमन को भेजो जरा। ओके सर। May I come in, sir? या कम, हैव अ सीट। Yes sir. मैंने इसके लिए बुलाया आपको। ये प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। प्लीज़ इंश्योर करो इट हैज़ बीन डन। ठीक है, आप रात को आज रुको और कैसे भी करके कोई भी और किसको आपको चाहिए यहाँ पे रुके आप करो, लेकिन मेरे को ये कल शाम तक चाहिए। ओके सर। ठीक है, आज मैं यूएस जा रहा हूँ, रात में कुछ भी प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट करो, लेकिन कल शाम तक। ठीक है? ओके Please सर। get back to work. ओके, थैंक यू। क्यों बुलाया सर ने?
आज नाइट को रुकना पड़ेगा। बाहर अभी दोनों है बस आज। लग गई मतलब। हाँ। देखता हूँ यार, मेरा काम हो गया तो निकल जाऊंगा मैं। नहीं नहीं रुको, दोनों साथ में चलेंगे ना। ठीक है चलो, मैं ट्राई करता हूँ यार। सर मैं जा रहा हूँ घर। ठीक है जा, और सुबह जल्दी आ जाना। ओके सर, बाय, गुड नाइट सर। गुड नाइट। विवेक जी सर। वो लाइट बंद कर दे। ओके सर। एक रहने देना। हो गया आपका? क्या हो गया? इतना घबराया? नहीं नहीं कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं। क्या कर रहे हैं? अरे ये थोड़ा बाकी है यार, इसको खत्म करके निकलूंगा यार मैं। अच्छा 1:30 बज गया यार, चल खाना खाते हैं। खाना नहीं। क्या हो रात में क्या? भूख भूख नहीं। सिक यार, घर से कौन है? हेलो, हाँ क्या हुआ? अरे मैं निकलता हूँ यार, एक मिनट। हाँ निकल रहा। क्या हुआ राहुल है? कुछ प्रॉब्लम है, आप आओगे फिर से? ट्राई करता हूँ यार, मैं 1 घंटे में ट्राई करता हूँ आने के लिए। राहुल भाई जल्दी आ जाना टाइम में। पक्का है, ठीक है। चल।
एसी बंद है क्या? सर आज रात की आपकी फ्लाइट थी ना? मॉर्निंग की फ्लाइट है। चलो अमन कर। सर एक मिनट। क्या हुआ? क्या हुआ? सर 2 मिनट आप रुकेंगे तो मैं भी आपके 2 साथ। मिनट क्या हो गया? हुआ क्या? कुछ नहीं सर, बस शट डाउन करूंगा मैं भी साथ ठीक है, में। मैं अंदर हूँ, हो जाए तो मैं आवाज़ दूंगा। ठीक है सर। सर सर हो गया, चलिए। हेलो, पुलिस स्टेशन? हाँ हाँ, कब? हाँ सर, हम लोग आते हैं। ओके ओके। क्या हो रहा है सर? पुलिस स्टेशन से फोन था। बोल रहे किसी की बॉडी मिली है। इसकी कुछ डिटेल पूछा आपने? मैंने डिटेल नहीं पूछा, उन्होंने बोला कि आने के लिए बुलाया है। चलो फिर चलते हैं, फिर चलते एक मिनट रुक जाओ, मैं सर को इन्फॉर्म कर लेता हूँ, ठीक है? हैं। अच्छा ठीक है, बता दो आप चलो। हेलो। हेलो, हाय राहुल। हाय सर। राहुल, तुम मेरे इंडिया वाले नंबर पे क्यों फ़ोन कर रहे हो? यूएस वाले नंबर पे फ़ोन करो। सर आप यूएस में हो? हाँ, मैं यूएस में हूँ। मुझे 8 दिन हो गए, मैं 8 दिन से यूएस में ही हूँ। सर यूएस में? ये कौन है?